मेरा नाम देवेंद्र सूद है। मेरी उम्र 72 वर्ष है। मुझे पिछले कुछ समय से बलगम की समस्या थी। मेरे किसी मित्र ने धारीशाह के प्रोडक्ट कफ हरण के बारे में सूचना दी। उन्होंने ये बताया कि ये कफ हरण प्रोडक्ट बलगम के लिए काफ़ी उपयोगी है। मैं पिछले 1 माह से इस सिरप का सेवन कर रहा हूँ और मुझे इससे काफ़ी आराम है। मैं चाहूँगा कि मैं इस प्रोडक्ट की कुछ शीशियाँ अपने परिवार के लिए भी मंगवा कर रखूँ और इस बारे में अपने दोस्तों और मित्रों को भी बताऊँ ताकि वे इन खांसी की समस्या में इससे लाभ उठा सकें।